हो तो बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ रही है भाई यहाँ पे। और बर्फ़ ऐसे पड़ रही है जैसे फ्री में मिल रही है। दरख्त भी जम गए हैं और ये हर जगह पे बर्फ़ ही हो गई है। ये देखें लाइटें वगैरह लगी हुई हैं लेकिन गाड़ियाँ जमी हुई हैं, बाहर लोग सारे जमे हुए हैं। तूफ़ान है, बहुत ज़्यादा स्नो है, गाड़ियाँ जा रही हैं। और मैं यहाँ पे एंजॉय कर रहा हूँ थोड़ा सा। मैंने कहा चलें थोड़ा सा स्नो को एंजॉय कर लेते हैं। ये दरख्त जो हैं ये ऐसे सिल्वर कलर में बन गए हैं, लेकिन ये बर्फ़ है इसके ऊपर और इकट्ठी होती जा रही है इस पर बर्फ़ सारी। बहुत ही प्यारा व्यू है यहाँ से और मैंने सोचा कि चलें वीडियो बना लेते हैं इसके ऊपर। फर्स्ट जो है वो स्टॉर्म है यहाँ पे कनाडा में। तो देखें गाड़ियाँ कैसे चलती हैं, रोड्स वगैरह सारे हाइड हो चुके हैं और सब कुछ जो है वो टोटली फ्रीज़। सो फ्रोज़न थिंग है यहाँ पे सब कुछ। ये बच्चे इसके ऊपर जो है वो देखें एंजॉय कर रहे हैं और लाइटिंग वगैरह लगी हुई है। बच्चे खूब एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे स्नो पे। और ये गाड़ियाँ चल रही हैं अभी, टोटल वाइट लेकिन अमेजिंग ब्यूटीफुल, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, बहुत ही खूबसूरत है व्यू। और स्नो पड़ रही है, ठंड बहुत हो रही है लेकिन इसको एंजॉय करने का भी अपना ही मज़ा है। और देखें बहुत ज़्यादा ठंड है। ठंड हो गई बहुत ज़्यादा। कोई ऐसी जगह नहीं है, सड़क का कोई व्यू नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पे किसी रोड का। और ये देखें कितना व्यू ज़बरदस्त प्यारा सा दरख्त ये नज़र आ रहा है। ये सारे स्नो के फ्लेक्स लगे हुए हैं इसके ऊपर और बहुत ही मज़े का वेदर है। लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा ख्याल करना पड़ता है कि आप ठंड से बचें लेकिन एंजॉय भी कर सकते हैं साथ में। गाड़ियाँ आ रही हैं, बड़ी स्किड नहीं हो रही हैं अभी, लेकिन अभी स्किड होना शुरू हो जाएंगी। एक्सीडेंट का भी ख़तरा होता है इसमें, स्लो चलानी चाहिए। भाई साहब बहुत तेज़ चला रहे हैं, लगता है घर जाने की जल्दी नहीं, हॉस्पिटल जाने की जल्दी है। और ये देखें ये बच्चे बाहर खेल रहे हैं। तो ये बहुत प्यारा व्यू है यहाँ पे, बहुत ही खूबसूरत और अमेजिंग व्यू है यहाँ पे। ये गाड़ियाँ आ रही हैं इस वक्त और ठंड थोड़ी थोड़ी फील हो रही है लेकिन ठंड को एंजॉय अगर करना है तो फिर इस ठंड में ना निकले तो क्या निकले। तो मज़े की ठंड है, एंजॉय कर रहे हैं, सोचा आपको भी एंजॉय करवा दें। और देखें एंजॉय करें ठंड को। शायद दोबारा पता नहीं कब ये स्टॉर्म आएगा। देखें गाड़ियाँ जो हैं वो जम रही हैं, फ्रीज़ हो रही हैं, ठीक है। दरख्त जो है वो फ्रीज़ हो रहे हैं, ये बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। और ये तो और भी ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं, इसमें लाइट लगी हुई है और ये फ्लेक्स जो इसके ऊपर स्नो के लगे हुए हैं ना, दे आर अमेजिंग। ये देखें ये जो ठंड जम रही है ना, इसके ऊपर स्नो जम रही है, ये देखें, इट्स ब्यूटीफुल, वाह, खूबसूरत है, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। और स्नो का जो है वो आलम है, वो चारों तरफ स्नो ही स्नो है, आसमान से ज़मीन तक। और सब कुछ वाइट हुआ है। गाड़ियाँ जो हैं वो बिल्कुल टोटली वाइट हो चुकी हैं, फ्रीज़ हो चुकी हैं। ये देखें ये, लेकिन लाइटिंग ये बहुत खूबसूरत लाइटिंग है, बहुत ही प्यारी लाइटिंग है ये। और मज़े का वेदर है, एंजॉय करना चाहिए अगर इस तरह की स्नो हो रही है, लेकिन हर वक्त नहीं करना चाहिए, पैक होके निकलना चाहिए। मैं भी टोटली पैक होके निकला हूँ और जितना पैक होके निकलेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। ये लाइटिंग ये क्रिसमस से लगी हुई है, अभी तक उतारी नहीं है लोगों ने, तो ये क्रिसमस की लाइटिंग वगैरह लगी हुई थी। ये देखें सामने आपको यहाँ से सही अंदाज़ा हो रहा है कि कितनी स्नो पड़ रही है। ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही आला। ठंड है भाई, ठंड का बोलबाला है। और जनवरी में कनाडा में जो है वो स्नो स्टॉर्म ना हो, ये हो ही नहीं सकता।
लेकिन इसके जो है वो, ये देखिए रोड पे गाड़ियाँ आ रही हैं, लेकिन अब स्लो स्लो आना शुरू हो गई हैं। बहुत ही स्लो गाड़ियाँ आना शुरू हो गई हैं, लेकिन खूबसूरत है समा। अब मेरे हाथ जो हैं फ्रीज़ हो रहे हैं, तो मेरे ख्याल में काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है, लेकिन मज़ा आ रहा है बनाने का और देखने का, स्नो को एंजॉय करने का, और मैं तो खूब एंजॉय कर रहा हूँ। ये भाई, अगर यही स्नो पाकिस्तान में होती तो इस वक्त जो है वो पाकिस्तान में एक तो लाइट बंद होनी थी सबसे पहले, उसके बाद जो है वो गैस बंद होनी थी और लोगों ने घरों पे स्टक हो जाना था। लेकिन ये साफ़ कर देंगे थोड़ी देर बाद, या सुबह तक ये साफ़ हो जाएगा। लेकिन सुबह सैटरडे में भी ज़्यादा ना हुआ हो। लेकिन ये जो फुटपाथ है, ये फुटपाथ है, ये रोड है, रोड और फुटपाथ जो है वो सुबह तक साफ़ कर दिए जाते हैं। लेकिन बाकी जो है ये फ्रीज़ हुई होगी, तो मुश्किल होगा इसको जो है वो मेल्ट होना। जब तक कि स्नो ना हो या फिर सनलाइट ना हो, तो ये फिर मेल्ट नहीं होगी, ये मंथ्स तक पड़ी रहती है। तो इट्स ब्यूटीफुल, अच्छा है, मज़ा आ रहा है। ये देखें, ये इसमें वो जो है वो खंबे की जो रोशनी है, उसमें से ही पता चल रहा है कि कैसे स्नो पड़ रही है, धड़ाधड़ स्नो पड़ रही है भाई, और मज़े की है। ठीक है, तो वेलकम टू कनाडा, दिस इज़ कनाडा, और वेलकम टू कनाडा। तो जो भी न्यू कमर्स आ रहे हैं उनके लिए ये एक वेलकम स्नो है, दे विल बी अमेज्ड। अच्छा होगा, प्यारा होगा मौसम। ये देखें, ये वाइट दरख्त बन चुका है, ओह माय गॉड, ये तो बहुत ही ज़्यादा देखें स्नोफ्लेक्स हैं दरख्तों के ऊपर, और वाह इट्स अमेजिंग, अल्लाह की कुदरत है। और ये कितना खूबसूरत व्यू नज़र आ रहा है यहाँ से। चले भाई, आप अब इंजॉय करें इस वीडियो को। थैंक यू फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।